वेज चॅनलमध्ये आपले स्वागत नुकतेच पल्स फर्निचरचे उद्घाटन बिग बाजार जालना रोड इथे करण्यात आले yeah

आज संभाजीनगर शहरामध्ये पल्स फर्नि फर्निशर्स आणि फर्निचर बाजार या दोन भव्य शोरूम दालनांच्या आज ओपनिंग झालेली आहे आणि आम्ही जवळपास एक तास या रिमायसेसमध्ये आहोत अतिशय भव्य दिव्य असं फर्निचरचं दालन त्यांनी उभं केलेलं आहे आणि सर्वात इम्पॉर्टंट म्हणजे पल्स फर्निशर्सने मेड टू ऑर्डर म्हणजे तुमच्या घराच्या डिझाईनप्रमाणे तुम्हाला सोफा किंवा डायनिंग टेबल सर्व ते दे बनवून देत आहेत तर अतिशय शहराच्या मध्यभागी असलेल्या या शोरूमचा सर्व ज्यांचे नवीन घरं होत आहेत किंवा रिनोव्हेशन्स होतात कि त्यांनी लाभ घ्यावा व खास करून आ... बरेचसे आमचे बिल्डर मंडळी जे आ... याच्यामध्ये फर्निचरसहित सॉ फ्लॅट्स विकत आहेत त्यांच्यासाठी पण हे अतिशय चांगलं दालन उघडलेलं आहे तर परत एकदा क्रीडाही संभाजीनगरच्या वतीने मी परत फर्निचर व फर्निचर वगैरे यांना खूप खूप शुभेच्छा देतो धन्यवाद मोहम्मद अशफात मकिला आहे ये फर्नीचर बाजार और आ, फर्नीचर गारमेंट्स जो, जो जो पर्ल्स फर्नीचर है ये दोनों ब्रांड जो है वो मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग में डील करते हैं हमारे पास इस शोरूम में लगभग तमाम तरीके के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं इसमें सोफ़ा है फर्नीचर में डाइनिंग टेबल्स है पलंग है कबर्ड्स है ये सारा कस्टमाइज्ड और फिट साइज में सारा अवेलेबल है और ये मराठवाड़े का एक यूनिक स्टोर है जिसमें पूरा रेंज अवेलेबल है आज जो ओपनिंग हुई है वो किच गोदरेज किचन की ओपनिंग हुई है गोदरेज किचन है, एक गोदरेज एक मशहूर और मारूफ़ ब्रांड है जो किचन मॉड्यूलर किचन में डील करता है हम लोग उसके मराठवाड़ा के डीलर बने हैं, और हम लोग जो है वो कस्टमाइज किचन देंगे और सोफ़ा का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी अभी हम लोगों ने चालू किया है तो कस्टमाइज सोफ़ा क्वालिटी सोफ़ा देने की हम लोग हमारे इलाके में कोशिश करेंगे ना इस तरीके के शोरूम बॉम्बे पूना और दूसरे इलाके में हमारे शहर में इस तरीके का कोई कोई एक बड़ा शोरूम नहीं था पूरी फैसिलिटी के साथ तो हम लोगों ने इस गैप को फिल करने की कोशिश की है तो हम समझते हैं कि ये एक हमारे इलाके के लिए भी बेनिफिट होगा और हम लोग एक अच्छा इस इलाके में काम कर सकेंगे यही है और हम चाहते हैं कि हमारे पास यहाँ कस्टमर्स आए हमारे इस फैसिलिटी को विज़िट करें और इसको एक्सप्लोर करें और उसका फ़ायदा उठाए कुछ लोग आए थे तो उनसे कुछ टाइम होगा क्या जी जी हमारे पास अभी जैसे ओपनिंग के लिए हमारे जो गेस्ट थे वो क्रीडिया के प्रेसिडेंट थे और आर्किटेक्ट और एसोसिएशन के प्रेसिडेंट श्याम शिलार साहब थे और विकास चौधरी साहब ये दोनों सब लोगों ने बड़ा उसको सराहा है और बड़ा उसको अप्रिशिएट किया है इस तरीके की फैसिलिटी आई है उन्होंने भी कहा है कि हम हमारे पूरे आर्किटेक्ट्स में और पूरे हमारे बिल्डर एसोसिएशन में इसकी बात करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और इस फैसिलिटी की तरफ हम लोग भेजेंगे क्योंकि तो उनके लिए भी बड़ा चैलेंज है तो उनको भी बम्बई जाना पड़ता है पूना जाना पड़ता है तो उनके लिए भी एक सहूलत है कि ये भी एक फैसिलिटी बनी है दरफ... तो जी मराठवाड़े तो का ये पहला ही शोरूम है हम लोगों का और हम चाहते हैं कि हम उसको बढ़ाएं अगर एक पहला थोड़ा इस्टेब्लिश हो जाए फिर हम उसको और बढ़ाने की फिक्र करेंगे सर सिटी के अंदर बहुत फर्नीचर के स्टोर है उसमें अपने स्टोर में क्या विशेषता है क्योंकि हमारा स्टोर में एक ही जगह पे पूरी रेंज अवेलेबल है डिस्प्ले के साथ अवेलेबल है एक तो ये विशेषता है कि हमारे पास पूरी फुल रेंज अवेलेबल है इसमें प्रीमियम रेंज भी अवेलेबल है इकोनॉमी रेंज भी अवेलेबल हर हर सेगमेंट के कस्टमर के लिए बराबर रेंज है और रेट रीजनेबल है रेट रिजनेबल है।, है और क्वालिटी जो है वो हम लोग जो क्वालिटी की हम बात करते हैं वो डिलीवर करते हैं तो क्योंकि हम ख़ुद भी इसको मैनुफेक्चर कर रहे हैं तो हमको क्वालिटी में कंट्रोल है और हम खुद कस्टमर देख सकता है अंदर बाहर कभी भी कुछ को कोई मेंटेनेंस आए कुछ आए तो हम लोगों के पास पूरी सपोर्ट टीम है जो उनको सपोर्ट दे सकती है इस तरीके का पूरे औरंगाबाद में कोई निज़ाम अभी तक नहीं है फाइनेंस अगर कोई लेता है तो फाइनेंस तो जी, तो जी जी इसमें फाइनेंस भी होता है फर्नीचर फाइनेंस भी होता है उसकी भी सहूलतें हमारा स्टोर है वो करा कर देता है आज के दिन आ, ये पूरा स्टोर जो है वो डिस्काउंटेड स्टोर है यानी अगर आप बम्बे पुणे और बड़े इलाके से स्टोर पर तो देखेंगे तो ये एक बहुत रीजनेबल रेट में आ, अपने इलाके के लिए एक स्टोर है औरंगाबाद वासियों से क्या आह्वान करें मैं औरंगाबाद वासीयों से यही आह्वान करूँगा कि वो स्टोर पर आए और फैसिलिटी को देखें है।, है ना जैसे अभी आर्किटेक्ट और ये लोग आए थे उनको भी नहीं पता था कि इतना बड़ा ये स्टोर है क्योंकि ये स्टोर ग्राउंड फ्लोर पर छोटा नजर आता है मगर नीचे आने पर यह बहुत बड़ा नज़र आता है है ना और आपके माध्यम से भी आपने भी उसको देखा है तो कितना बड़ा फैसिलिटी नहीं है तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा औरंगाबाद वासीियों से ये लोग आए और इस स्टोर बार विजिट तो करें और उसको उसका उसका फ़र्क उनको ज़रूर दिखेगा ठीक है ओके शुक्रिया